हेलो दोस्तों, ये देखो भाई, हम आपके लिए न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर की वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों भाई देखो क्या शानदार पावर है इस ट्रैक्टर में। भाई देखो भाई कितनी सारी बोरियां हैं इस ट्रॉली में, फिर भी बैक साइड में पीछे ले जाता है। भाई देखो भाई पावर देखो इस ट्रैक्टर की दोस्तों, क्या बात है भाई, कितनी सारी बोरियां हैं इसमें। दोस्तों कमेंट में बताना भाई कितनी बोरी हो सकती हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि ऐसी वीडियो आप तक और पहुँच सके। दोस्तों देखो क्या बात है भाई।